स्टूडेंट्स वर्तवर्सिटी में खुश आमदीद आप देख रहे हैं यू खानपुर चैनल और आज की जो हमारी वीडियो है जैसा कि आप जानते हैं कि कल से आपके पेपर्स हैं आज लास्ट डे है छुट्टी का और कल से आपके पेपर स्टार्ट हो जाएंगे तो इस हवाले से मैंने चंद एक गुजारशत रेडी की हैं जो आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं उन पर आप अमल करेंगे तो किसी अजाफी परेशानी से बच सकते हैं तो बाकी मजीद ये है कि आप वो तमाम स्टूडेंट्स जो नए थे और लेकिन अब तो उनका एक सेमेस्टर हो चुका है यानी मिड टर्म के वो पेपर दे चुके हैं और उनको काफ़ी सारी चीज़ों का पता चल चुका है लेकिन अचानक चीज़ें ऐसी होती हैं जो फिर हम भूल जाते हैं तो आ, सोचा कि आपको वो रिमाइंड करवा दूँ तो चलें वो सारी बातें हम देखते हैं और उसके लिए उससे पहले जो स्टूडेंट्स हैं हमारे चैनल के ऊपर नए हैं वो सब्सक्राइब कर लें चैनल को और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें तो कल से पेपर हैं और जैसे आपको पता है कि बिल्कुल शेड्यूल के मुताबिक हो रहे हैं अकेडमिक कैलेंडर के ऊपर 22 जून का आ, 22 जुलाई का लिखा हुआ था और 22 जुलाई से पेपर हो रहे हैं तो हो सकता है कि कल को सब स्टूडेंट का पेपर ना हो पहला किसी ने 23 को रखा हो चौबीस को रखा हो या आगे की डेट्स में रखा हो लेकिन ये चीज़ें आपके लिए फ़ायदेमंद होंगी तो चंद चीज़ें तो ये हैं जो मैंने लिखी हुई हैं एक तो सबसे जरूरी चीज़ ये है कि अपनी डेट शीट का जो है ना फ्रेश प्रिंट हासिल कर लें क्योंकि इसकी वजह यह है कि कुछ प्रैक्टिकल के सब्जेक्ट ऐसे थे जिनमें सेवेंटी पाँच परसेंट अटेंडेंस थी आ, उनमें एग्ज़ाम्स देने के लिए या किसी भी वजह से उनका जो फ़ाइनल पेपर होना था उसके लेकिन ऐसे हुआ कि आपकी डेट शीट बन गई और आपने उसका आप उसको सेव भी कर लिया लेकिन बाद में सिस्टमेटिक तरीके से डेट शीट के अंदर से वो सब्जेक्ट जो है वो माइनस हो गए लेकिन आपको पता नहीं होगा हो सकता है कि कल आप अपनी पुरानी डेट शीट के मुताबिक पेपर देने जाएँ और आपकी डेट शीट में वो पेपर निकल चुका हो और आप चाहें एग्ज़ाम सेंटर में इतना डिस्टेंस कवर करके और वहाँ पे पता चले कि आपका पेपर तो था ही नहीं फिर आप अचानक से परेशान हो जाएंगे तो इसके लिए आपने सिंपल जो है ना डेट शीट निकालनी है अपनी फ्रेश प्रिंट का मतलब है कि दोबारा से लॉग इन करेंगे और यहाँ से आप अपना आई और पासवर्ड लगा के फिर अपना जो है वो डेट शीट निकाल लेंगे फिर उसमें आपको फ़ाइनल पता चल चुका होगा क्योंकि ऐसा हो चुका है कि कुछ पेपर सिस्टमेटिक तरीके से आपकी डेट शीट से निकल चुके हैं तो सबसे जो ज़रूरी चीज़ है वो यही है कि आपने फ्रेश प्रिंट लेना है और प्रिंट से मुराद है कि आपने वेबसाइट से आकर डाउनलोड करना है ना कि आपने जो पहले से सेव से किया हो कहीं पीडीएफ वगैरह को व्हाट्सएप में रखी हो फाइल आप उसका प्रिंट लें तो दूसरी जो बात है सिलेबस को अच्छी तरीके से चेक कर लें और उतना ही पढ़ें जितना सिलेबस है उससे ज़्यादा का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि जितना बता दिया जाता है सिलेबस पेपर उसी में से आना होता है और इसके लिए हैंड हैं और कुछ रेफरेंस जो एम फाइल्स वगैरह इंटरनेट से मिल जाती हैं वो भी अब देख लें और ज़रूरी है कि सबसे ज़्यादा आप, आपके लिए कि वो पुरसकून रहें और पुर नजर आएँ तो इससे आपका जो परफॉर्मेंस है वो बेहतर हो जाती है और आप अपना पेपर अच्छे तरीके से कर सकते हैं अल्लाह पे भरोसा रखें और उसके बाद अपने आप वक्त का लाजमी ख्याल रखें कि आपको पता है कि वक़्त थोड़ा सा लेट हो जाए तो फिर जो आपका टाइम है वो ज़ाया हो जाता है ज़ाया से मुराद है कि अगर आप पंद्रह मिनट से भी लेट हो गए तो फिर आपका पेपर ही नहीं हो पाता और फिर बाद में जा कर होता है पानी वगैरह की बोतल अपने साथ रखें क्योंकि गर्मी काफ़ी है तो बार बार प्यास लगती है नई मिनट का पेपर है आपका तो फिर ज़्यादा बेहतर होता है कि आप पानी की बोतल साथ रखें और हो सके तो चांद एक बिस्कुट के पैकेट भी आप पास रख लें ठीक है इससे ज़्यादा होता है कि आपकी एनर्जी जो है वो डाउन नहीं होती और आप इजीली एक फ्रेश माइंड के साथ पेपर सॉल्व कर सकते हैं और जो आ, सबसे ज़रूरी चीज़ एक तो आपने जो स्लिप मैंने यहाँ लेकी स्लिप से मुराद यही है कि ये डेट शीट है आपकी उसका प्रिंट आपने ले, ले लेना है ताज़ा तरीन और स्पेशली जिनके प्रैक्टिकल के सब्जेक्ट थे आईटी में सीएस में या दूसरी सॉफ्ट इंजीनियरिंग के जो स्टूडेंट्स हैं स्पेशली वो वाले शिनाख्ती कार्ड आपके पास होना चाहिए और पेंसिल लाजमी आप साथ रखें क्योंकि कुछ चीज़ें आपने फिर सॉल्व करनी होती हैं हराफ शीट के ऊपर और तो पेंसिल अगर नहीं होगी तो वो अपनी कर पाएंगे बाकी हमारी ढेर सारी दवाएं आपके लिए हैं कल का फ़ाइनल पेपर है और इससे पहले मैं एक वीडियो आपके साथ शेयर कर चुका हूं कि आपने पेपर्स जो फ़ाइनल है उसमें आपको पास आउट होने के लिए कितने नंबर लेने हैं तो आप हमारी इस वीडियो से फ़ायदा उठा सकते हैं खुद अपने नंबर जो है वो कैलकुलेट कर सकते हैं तो वो वीडियो भी हमारे चैनल के ऊपर मौजूद है वो आप यहाँ से देख सकते हैं और ये वाली वीडियो है इसमें मैंने आपको बताया था और एक साथ में जो कैलकुलेटर है वो भी मैंने ऐड कर दिया था आप इस लिंक से इस लिंक से डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दी हुई है ये वाला डाउनलोड करके इसको ऑफलाइन यूज़ करें तो आपको आइडिया हो जाएगा कि आपने जो पेपर्स फाइनल है उसमें आपको कम से कम कितने नंबर चाहिए पास होने के लिए इसको आपने सेव कर लेना है ठीक है तो इसमें से ये वाली जो है ये अपडेट हो रही है ठीक है तो आपने इसमें जस्ट अपने यहां वाले अब टेन नंबर ऐड करने हैं तो आपको पता चल जाएगा फार्मूला वैसे मैं आपको बता दूं कि अब टेन डिवाइडेड बाई टोटल मार्क्स यानी उस एक्टिविटी में कितने हैं और मल्टीप्लाई कर देंगे उसको जो वेटेज है उस एक्टिविटी का तो इस तरीके से ये आप खुद भी कर सकते हैं कैलकुलेशन तो सिंपल फार्मूला अब टेन को करेंगे डिवाइड टोटल से और इसको मल्टीप्लाई कर देंगे वेटेज से तो आप अपने कैलकुलेटर से आराम से इसको कर सकते हैं और उसके बाद आपके पास टारगेट नज़र आ जाएगा कि आपने फाइनल में कितने पेपर लेने हैं ताकि आपको उस पास होने के लिए जो रिक्वायर्ड नंबर्स हैं उसका आइडिया हो जाए और आप अगर किसी में किसी पेपर में आपको कुछ ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है ज़्यादा एफर्ट की ज़रूरत है तो फिर आप उसके लिए रेडी रहें और टारगेट आपके सामने हो तो ये उम्मीद है कि आपको ये चीज़ें अच्छी लगेंगी और स्पेशली डेट शीट वाला जो है ना ये आप लाजमी चेक कर लें लॉग इन करके अगर आपकी डेट शीट मैच कर रही है पुरानी डेट शीट जो आपने प्रिंट ली हुई है उसके मुताबिक तो वेल एंड गुड अगर उसमें कोई चेंज है तो फिर आपने उसका दोबारा से प्रिंट ले लेना है और उसके मुताबिक एग्जाम लेना है तो मिलते हैं अगली वीडियो में अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफ़